हाय फ्रेंड्स, आज बताइए कैसे आपने Oppo F31 Pro या फिर Oppo F31 5G में आप कैसे इसमें जो लो साउंड प्रॉब्लम होता है, जैसे आपके पास ईयरफोन हो, एक में साउंड ज़्यादा एक में कम आ रहा है, तो कैसे उस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं और कैसे इससे आपको यूज़ करना और कैसे आपको सॉल्यूशन आपको करना। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। ले चलते हूँ फिलहाल अपने फ़ोन डिस्प्ले पर। जैसे आपके पास ईयरफोन होगा तो एक में साउंड ज़्यादा आ रहा है, एक में कम साउंड आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप फिक्स कर सकते हैं मैं पूरी सेटिंग्स आपको बताने वाला हूँ। तो उसके लिए क्या करना हो, आपको यहाँ पे सेटिंग्स वाला एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने मिलेगा आपको है एसेसिबिलिटी। तो एसेसिबिलिटी पे क्लिक कीजिए और फर्स्ट में यहाँ पे एसेसिबिलिटी दिख रहा हो तो इस पर क्लिक कर देनी होगी। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे थर्ड में आपको हेयरिंग करने का ऑप्शन आएगा। हेयरिंग का ऑप्शन आएगा तो इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे मोनो ऑडियो, तो मोनो ऑडियो आपको क्या कराएगा, ये तो ये इनेबल रहेगा, ये फिर आपको लेफ्ट की तरफ रहेगा, ये वाला जो वॉल्यूम है ना ये लेफ्ट की तरफ रहेगा या फिर राइट की तरफ, या तो आपको लेफ्ट रहेगा या फिर राइट रहेगा, तो आपको बीच में कर देनी होगी और मोनो ऑडियो को डिसेबल रखना होगा, तभी जाकर वो प्रॉब्लम फिक्स करेगा कि दोनों आपको इक्वल ईयरफोन में साउंड आएगा लेफ्ट और राइट में। तो इसे आप सेटिंग कर सकते हैं और इससे आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे भाई चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल पे जरूर